Hello everyone, welcome back to my channel. So in today's video, I'm going to teach you interrogative sentences. Okay, lesson number 4 of this book, Journey with Grammar of Class 4 and publication, Friends Publications. Without delaying much, let's begin. Lesson number 4, interrogative sentences, given on page number 20. Okay, so let's begin. As you can see, in starting, two pictures are given, and above these two pictures, two sentences are given. Let's read these sentences. First one, Ritu, where are you going? She's asking to her, Ritu, where are you going? Ritu, tum kahan ja rahi ho? And second one, how did you make that paper boat, Ankit? She is asking to Ankit, Ankit, tumne ye paper boat kaise banaya? So in short, ye dono jo bachche hain beta, they are asking something. Unhe kuch janna hai na, jaise isko janna hai ki Ritu kahan ja rahi hai, aur isko janna hai ki Ankit ne ye paper boat kaise banaya. So in dono ko hi kuch janna hai. Okay, let's read. Both the children shown above want to know something. Yes, जो ये दोनों बच्चे हैं, इन दोनों को कुछ जानना है. They both want to know something. They ask questions to do so. तो जानने के लिए इन दोनों ने क्या किया है? Questions पूछे हैं. They ask questions to do so. As in first one, इसको जानना था कि रितु कहाँ जा रही है, तो she asked question, Ritu, where are you going? And in second one, she asked, how did you make that paper boat, Ankit? The sentences in both speech bubbles ask something. तो ये जो दोनों sentences, ये जो sentences हैं, in both speech bubbles ask something. Such sentences are called interrogative sentences or questions. तो ऐसे sentences को क्या बोलते हैं? Interrogative sentences or question. जो interrogative sentences होते हैं, वो questions ही पूछते हैं. Interrogative sentences ask questions. जो interrogative sentences होते हैं, they ask questions. Let's move forward. All interrogative sentences end with an interrogation mark or a question mark. जो सारे interrogative sentences होते हैं, they end with an interrogation mark or a question mark. Earlier also I told you, interrogation mark or a question mark, both are same thing. Yes, when I taught you about kinds of sentence, जब मैंने बताया था कि interrogation mark और question mark same चीज होता है. Let us see how assertive sentences are changed into interrogative sentences. अब हम पढ़ेंगे कि जो assertive sentences होते हैं, वो interrogative sentences में कैसे change होते हैं. As you can see here, some of the sentences are given. But before reading these sentences, let's read about the rules. Yes, the interrogative sentence is present simple and past simple tense is formed with. जो interrogative sentence है, present simple and past simple tense में कैसे form होते हैं? First is do or does plus subject plus the base form of verb. If the sentence is in present simple form, तो उनको जब हम interrogative में change करेंगे, तो कैसे करेंगे? We'll use do or does plus subject plus base form of verb. और अगर past simple tense में है, तो then how will change? We'll use did plus subject plus base form of verb. Okay ना? अब now you may be thinking कि do or does ऐसा क्यों दिया है? तो ये लोग ये हाँ, जब हम अभी sentences read करेंगे, you will get to know the difference. Okay? So बेटा, अगर sentence simple present simple form में है, तो we'll use do or does plus subject plus base form of verb. Or if the sentence is given in past simple tense, then we'll use did plus subject plus base form of verb. Okay, now we'll read those sentences. Yes, consider the following sentences. First, left side assertive sentences are given and on the right side interrogative sentences are given. Okay, now you, अभी हमने जो rule read किया है, उसके अकॉर्डिंग ही ये सेंटेंसेस चेंज हो रहे हैं, फॉर्म हो रहे हैं. ठीक है, सो लेट्स रीड. फर्स्ट वन इज सम मंकीज लिव ऑन दैट ट्री.
तो ये जो सेंटेंस है ये सिंपल प्रेजेंट टेंस में है, सिंपल प्रेजेंट फॉर्म में है ना। यस बट ये देखो इसमें क्या है, टॉकिंग अबाउट वन मंकी और मोर देन वन मंकी, मोर देन वन मंकी मतलब इट इज़ इन प्लूरल फॉर्म। सम मंकीज लिव ऑन दैट ट्री। सो अगर सेंटेंस में, अगर सेंटेंस प्लूरल फॉर्म में होगा तो वी विल यूज डू, और अगर सिंगुलर में होगा तो वी विल यूज डस। ओके, इसलिए वहाँ लिखा था डू और डस, ये डू और डस। ओके, तो हाउ विल चेंज, डू सम मंकीज लिव ऑन दैट ट्री। यस, देन नेक्स्ट सेंटेंस इज शी प्लेस इन द इवनिंग। तो ये सेंटेंस भी सिंपल प्रेजेंट में है, बट हेयर टॉकिंग अबाउट वन गर्ल, शी। यस बेटा, सो हेयर वी विल यूज डस, डस शी प्ले इन द इवनिंग। अब यू मे बी थिंकिंग कि प्लेस का प्ले क्यों हुआ, ऑलरेडी हमने रीड किया था कि हम क्या यूज करते हैं, बेस फॉर्म ऑफ वर्ब यूज करते हैं, इसलिए प्लेस का हो जाएगा प्ले, डस प्लस सब्जेक्ट प्लस द बेस फॉर्म ऑफ वर्ब, डस शी प्ले इन द इवनिंग। नाउ नेक्स्ट इज ही ओन्स अ डायरी, वो डेयरी, हेयर ऑल्सो टॉकिंग अबाउट वन बॉय, ही, है ना। तो हाउ विल चेंज दिस सेंटेंस इन टू इंटरोगेटिव, फर्स्ट वी विल यूज डस एंड देन ही, और ओन्स का ओन हो जाएगा बिकॉज बेस फॉर्म यूज करना होता है, डज ही ओन अ डेयरी। देन नेक्स्ट नंबर फोर, द ट्रेन अराइव्ड अर्ली। अरे अब बताओ ये सेंटेंस जो है पास्ट में है ना। यस, द ट्रेन अराइव्ड अर्ली, तो हम पास्ट वाला कैसे चेंज करते हैं, फर्स्ट वी विल यूज डिड, द ट्रेन अराइव अर्ली, अराइव्ड का वी विल मेक अराइव बिकॉज हमें बेस फॉर्म ऑफ वर्ब यूज करना होता है। तो अगर सेंटेंस हमारा पास्ट टेंस में है तो क्या यूज करते हैं, द ट्रेन अराइव्ड अर्ली, तो हम कैसे चेंज करेंगे, डिड द ट्रेन अराइव अर्ली, अराइव्ड का बेस फॉर्म हो जाएगा अराइव। यस, देन लास्ट इज इट रेन्ड हेविली। अब आप बताओ ये सेंटेंस कौन से उसमें है बेटा, सिंपल प्रेजेंट सिंपल है और पास्ट सिंपल है। यस, पास्ट सिंपल है, ठीक है ना। रेन्ड मतलब ये पास्ट के बारे में बात हो रही है, तो दिस सेंटेंस ऑल्सो इज इन पास्ट सिंपल फॉर्म। तो हाउ विल चेंज इट इन टू इंटरोगेटिव, फर्स्ट विल यूज डिड, इट एंड रेन्ड, वी विल मेक इट रेन हैविली, बेस फॉर्म रेन्ड का बेस फॉर्म होगा बेटा रेन, डिड इट रेन हैविली। यस बेटा, मे बी आप सब लोग, मतलब कुछ लोग कंफ्यूज हो गए कि हमें कैसे पता चले कि पास्ट में है और सिंपल में है, जो हमारा फॉर्म ऑफ वर्ब गिवन होता है सेंटेंस में उससे हमें पता चलता है कि वेदर द सेंटेंस इज इन प्रेजेंट सिंपल टेंस और इन पास्ट सिंपल टेंस। और यूजुअली जो पास्ट सिंपल टेंस होते हैं वो होते हैं जो अगर वर्ब में ईडी ऐड है तो, ठीक है। यूजुअली हमें पता चलता है कि पास्ट सिंपल है, मतलब कैसे पता चलता है, यूजुअली जो होता है वो ईडी फॉर्म होता है। जैसे यहाँ पे अराइव्ड अर्ली था तो मतलब ये सेंटेंस जो है पास्ट में है, सेम एज नंबर फाइव ऑल्सो ईडी रेन्ड, तो ये सेंटेंस भी हमारा पास्ट में है। दैट्स अ रीजन वी यूज हेयर डिड एंड देन बेस फॉर्म ऑफ द वर्ब। यस ओके, नाउ नेक्स्ट इज, नेक्स्ट गिवन इफ द सेंटेंस इज इन प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस और पास्ट कॉन्टिन्यूस। अभी वी रेड इफ द सेंटेंस इज इन प्रेजेंट सिंपल और पास्ट सिंपल टेंस। नाउ नेक्स्ट वी विल रीड इफ द सेंटेंस इज इन प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस और पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस। अगेन बिफोर रीडिंग दीज सेंटेंसेज फर्स्ट विल गो थ्रू द रूल्स। द इंटरोगेटिव सेंटेंस इन प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस एंड पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस इज फॉर्म्ड विद, फर्स्ट वन एम इज और आर प्लस सब्जेक्ट प्लस प्रेजेंट पार्टिसिपल आई एन जी फॉर्म। इफ द सेंटेंस इज इन प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस देन विल यूज एम इज और आर, जो भी सेंटेंस में होगा, अगर एम होगा तो वी विल यूज एम, अगर इज होगा तो इज, और अगर आर होगा तो आर, एंड देन सब्जेक्ट एंड देन आई एन जी फॉर्म जो गिवेन होगा, ठीक है बेटा। देन देन नेक्स्ट इज, अगर सेंटेंस इज इन पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस देन विल यूज वॉज और वर प्लस सब्जेक्ट प्लस प्रेजेंट पार्टिसिपल आई एन जी फॉर्म, ठीक है। नाउ विल गो थ्रू द सेंटेंस। अगर वेट, अगर सेंटेंस हमारा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में है तो वी विल यूज एम इज और आर, दैट डिपेंड्स ऑन
क्वेश्चन कि अगर क्वेश्चन में एम है तो विल यूज एम, इज है तो इज, एंड आर है तो आर. एंड अगर सेंटेंस पास्ट कॉन्टिन्यूस में है तो विल यूज वॉज और वर. दैट ऑल्सो डिपेंड्स ऑन क्वेश्चन कि अगर क्वेश्चन में वॉज है तो विल यूज वॉज, वर है तो विल यूज वर. लेट्स रीड नाउ. फर्स्ट वन इज शी इज वॉटरिंग प्लांट्स. सो दिस सेंटेंस इज इन प्रेजेंट और पास्ट कॉन्टिन्यूस. ऑफकोर्स प्रेजेंट, क्योंकि ये बोल रहे हैं शी इज वॉटरिंग प्लांट्स, वो अभी भी पानी दे रही है, तो मतलब ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में है. तो हाउ विल चेंज, फर्स्ट विल यूज दिस इज is and then she is she watering plants. That's it. Is then subject and then ing form. Is she watering plants? The next is he is going for a walk. So this sentence also is in present. He is going. वो अब वो जा रहा है walk के लिए, तो वो भी present ही है. ये तो नहीं है कि वो होकर आ गया या कुछ है, तो वो जा रहा है. That means this sentence also is in present continuous tense. Then how we'll change it into interrogative? First we will use this is, and then subject he, then ing form. ठीक है, present participle form of. तो is he going for a walk? Then third is they are having a picnic. So in this sentence it is given are. So we'll use are first, then a, sorry they, then having a picnic. सो अगर सेंटेंस में एम है तो विल यूज एम, इज है तो इज, और आर है तो आर. एंड देन विल यूज सब्जेक्ट, और उसके बाद प्रेजेंट पार्टिसिपल मीन्स आई एन जी फॉर्म ऑफ वर्ब. देन नंबर फोर, दे वर शाउटिंग. तो ये कौन सा सेंटेंस है? पास्ट है, क्योंकि इस सेंटेंस में वर गिवन है. एंड वी ऑलरेडी रेड, अगर पास्ट कंटिन्यूस है तो मीन्स वॉज और वर गिवन होगा. तो दे वर शाउटिंग, तो ये सेंटेंस कौन सा है? पास्ट कॉन्टिन्यूस. So then how will change into interrogative? First we will use were, then subject, and then ing form of verb means were they shouting. ठीक है ना. Then number 5, you are neglecting your studies. तो ये जो sentence है ये कौन सी form में बेटा? Present continuous or past continuous? Yes, past continuous, because इसमें are given है. तो how will change it? Are you neglecting your studies? Firstly, we'll use are, then subject, and then ing form of verb, neglecting, then your studies. Okay, so what we read? We read ki interrogative sentence kya hote hain, and then we read ki agar hamara jo sentence hai, if the sentence is in present simple or past simple tense, to hum usko interrogative mein kaise change karenge? Aur agar hamara sentence jo hai past प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस और पास्ट कॉन्टिन्यूस में, तो हम कैसे चेंज करेंगे? फर्स्ट वी रेड अबाउट इफ द सेंटेंस इज इन प्रेजेंट सिंपल एंड पास्ट सिंपल टेंस विल फॉर्म, विल यूज डू और डज प्लस सब्जेक्ट देन बेस फॉर्म ऑफ वर्ब, अगर प्रेजेंट सिंपल फॉर्म में है. और अगर पास्ट सिंपल टेंस में है तो विल यूज डिड प्लस सब्जेक्ट एंड देन बेस फॉर्म ऑफ वर्ब. तो इसमें क्या यूज होगा? बेस फॉर्म ऑफ वर्ब होगा. अगर सेंटेंस, अगेन आई एम रिपीटिंग, अगर सेंटेंस प्रेजेंट सिंपल में है तो विल यूज बेस फॉर्म, और अगर पास्ट सिंपल में है तो भी हम बेस फॉर्म यूज करेंगे. एंड देन नेक्स्ट वी रेड कि अगर सेंटेंस प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में है या फिर पास्ट कॉन्टिन्यूस में है तो हम कैसे करेंगे. फर्स्ट इज अगर प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में है तो फर्स्ट विल यूज एम, इज और आर. दैट डिपेंड्स ऑन क्वेश्चन कि क्वेश्चन में एम दिया है, इज दिया है या आर. एंड देन विल यूज सब्जेक्ट एंड देन आई एन जी फॉर्म. तो यहाँ पे क्या हो रहा है? आई एन जी फॉर्म हुआ था, और वहाँ पर क्या हुआ था? बेस फॉर्म हुआ था. और अगर सेंटेंस हमारा पास्ट कॉन्टिन्यूस में है तो मतलब विल यूज़ वॉज और वर. अगर क्वेश्चन में वॉज है तो विल यूज़ वॉज, और अगर वर गिवन है तो विल यूज़ वर. एंड देन सब्जेक्ट एंड नेक्स्ट प्रेजेंट पार्टिसिपल मीन्स आई एन जी फॉर्म. ठीक है, सो दैट वॉज द चैप्टर इंटरोगेटिव सेंटेंसेस. ओके क्लास, एंड I hope it is clear to you interrogative sentences. और कैसे change करते हैं assertive sentence को interrogative sentences में. Okay, so that's it for this video. See you in the next video. Till then, take care. Bye-bye. Thank you.